المبين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد محمد رسول الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين المدين الكريم والحمد لله رب العالمين أوتارن يا رب نم بردبي مدهم روز افتار دم بلمن شبانم نم لحيم بشدف نم دبشيم مهاويرم فاروبم براديبم شامبدي بشنوا سروبم قمبرم دودي ناشيدا هيدي ناشي كنشن لعالم عالم لحادشم مهادم بن بن جلے سنے بن کانا کر بن کرم کرے بن نانا آنا شکر بھوپی اوڑی راستہ بڑھ جو گی پہلا نام خدائی کا دوجا نام رسول تیجا کلمہ پڑھنا درگا پوئی قبول دھاجا نور محمدی دھاجا نبی رسول نانا قدرت دیکھ دی خودی گئے سب بھول کچھ سمجھ میں آیا اللہ کا بے پناہ شکر و احسان ہے میری گھڑی کے مطابق تقریباً 2 بج گئے مگر آپ لوگوں کا چہرہ دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ 4 بج گئے عاشق رسول ذکر رسول سننے والے عاشق کا چہرہ چمکتا ہے تو آئیے کچھ سننے سنانے سے پہلے اسے خود رب ذوالمنن نے قرآن حکمت میں کہیں یاسین کہا کہیں طہٰ کہیں مزمل کہا کہیں مدثر رحمتوں کی بات آئی تو ما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین سے خطاب فرمایا اپنے محبوب کی نور کی بات آئی تو قد جاءکم من اللہ نور سے یاد فرمایا حضرت حلیمہ کے نور نظر حضرت عبداللہ کے لخت جگر حضرت عبد المطلب کے جگر پارے ہم گنہگار امتیوں کے کشتیوں کے کھیون ہارے جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بابا جی بلند درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد معد الجود والکرم والعلم والحکم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اگر سچ ہے تو تڑپ کے بولو نا دینے والا ہے سچا ہمارا نبی بہت اچھی شاعری بہت اچھا انداز شاعر اعظم ہندوستان حضرت قاری سکندر علی شاداب کلکتوی سے آپ نے اور ہم نے سماعت کی دعا کرتا ہوں پروردگار عالم دین دونی را چگونی ترقی عطا فرمائے ایک اور بہت خوبصورت شاعر شاعر ہندوستان شان شاہ ترنم جناب نجیب الاسلام پانسکوڑا بنگال آدمی مسلمان روز سوتا ہے اپنے نصیب کے لیے آج جاگ رہا ہے اپنے محبت حبیب کے لیے یہ محفل کسی کی باپ کے نام کی محفل نہیں ہے یہ محفل مدینے والے رسول پاک کی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہم اور آپ روز جگتے ہیں آج کسی اور کے لیے نہیں جگ رہے ہیں محبت رسول کے لیے جگ رہے ہیں دعا فرمائیے کہ یہی جاگنا کام آ جائے کل میدان محشر میں سرکار اسی جگنے کو قبول فرمائے اللہ قبول فرما لے ورنہ آدمی سوتا کون نہیں ہے کون روزانہ ہم لوگ روزانہ آپ لوگ کو جگانے آتے ہیں ڈسٹرب کرتے ہیں چلیے ابھی ہاوڑا جا کے دیکھیے ہزاروں آدمی سویا ہوگا پلیٹ فارم پر مگر اس کا جاگنا اور آپ کا جاگنا آسمان زمین کا فرق ہے وہ اپنے نصیب سے جاگ رہا ہے اور آپ محبت حبیب میں جاگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے آپ کے اس جگنے کو قبول عطا فرمائے جناب اسماعیل بھائی نے اور کمیٹی والوں نے کیا نام ہے محلے کا کانٹا بلی کانٹا بنی کانٹا بنی یہاں کانٹا بنتی
काटा बनी के नौजवानों ने बहुत अच्छी महफिल सजाई। आमद रसूल का महीना है और सरकार का जिक्र के महफिल सजाई। अल्लाह ताला हम सबों की हाजिरी को कबूल अता फरमाए। अल्लाह का बेपनाह शुक्र एहसान है कि मेरे नाम के पीछे एक लफ्ज लगा हुआ चतुर्वेदी। इस चक्कर में हम खुद भी फंसे हुए हैं और हम फंस गए तो फंस गए। अब हिंदुस्तान के मुसलमानों को हम फंसाना नहीं चाहते हैं, हम उसे छुटकारा दिलाना चाहते हैं। अल्लाह का बेपनाह शुक्र एहसान है कि इस आसमान के नीचे इस जमीन के ऊपर अल्लाह ताला ने तकरीबन 18,000 मखलूकात को पैदा फरमाया है। उस 18,000 मखलूकात के अंदर सबसे बेटर, सबसे बेहतर, सबसे सुंदर, सबसे हसीनो जमील, सबसे खूबरू अल्लाह ने अगर किसी को पैदा किया है उसका नाम आदमी है, इंसान है, मनुष्य है। आदमी से अच्छा दुनिया में कोई नहीं, आदमी से बेहतर दुनिया में कोई नहीं, आदमी से सुंदर दुनिया में कोई नहीं। अरे आपकी जबान में कह दूं कि आदमी से भालो कोई नहीं, सबसे भालो मनुष्य, उसके आगे कुछ नहीं है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, आपका कुरान कह रहा है, कुरान। मगर कल सुबह तकी करके मैं चला जाऊंगा तो सारे इस्लाम मुजीबुल इस्लाम साहब या इलाके के उलमा से आप मिलेंगे। किलाउद्दीन अहमद कादरी झारखंड धनबाद से आए और कहा कि इंसान बड़ा खूबसूरत है, बड़ा हसीनो जमील है, बड़ा सुंदर है, बड़ा ब्यूटीफुल है, मगर उन्होंने कोई दलील नहीं दी। तो मैंने दुनिया की दलीलें बहुत रखी है मगर इस वक्त मेरे पास भी नासुक वक्त है। आपका नाम है मुसलमान, आप हो साहिब ईमान, जिस किताब पे आपका है ईमान उस किताब का नाम है कुरान। उठाओ तुम अपना कुरान। अल्लाह फरमाता है लकद खलकना इंसाना फी अहसनी तकवीम, मैंने इंसान को अच्छी सूरत देकर पैदा फरमाया। ये कुरान है कुरान। सारी दुनिया गलत हो सकती है मगर हमारा कुरान गलत नहीं हो सकता, कभी गलत नहीं हो सकता। मगर इंसान की शौकतों की बात आई, इंसान की अजमतों की बात आई, इंसान की बुलंदियों की बात आई, इंसान की बुजुर्गी की बात आई तो अल्लाह ताला फरमाता है वह लकत कर रमना बनी आदम का ताजे सर्री, इंसान के सरों पे सजा दिया। ए बंगाल के इलाके में जीने वालों सुन्नी जियालो, तकरीर का जुमला अगर समझते हो और सुनना पसंद करते हो तो अलाउद्दीन अहमद कादरी जुमला अर्ज कर रहा है उसे अपने दामन में सिमेट कर ले जाना। अल्लाह फरमाता है वह लकत कर रमना बनी आदम का ताजे सर्री, इंसान के सरों पे सजा दिया। अरे जिसके सरों पे ताज होता है उसके कदमों में राज होता है। वाह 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 वाह। और मिसाल दे दूं, मैं मिसाल दे दूं, हिंदुस्तान में अताए रसूल ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमत और रिजवान तशरीफ लाए। भेजा कौन? मुस्तफा ने। आए कौन? गरीब नवाज। कहां से भेजा? मदीने से। आए कहां? हिंदुस्तान। और ख्वाजा गरीब नवाज ने पूरी दुनिया वालों को बता दिया, ऐ दुनिया वालों अगर दिल लगाना हो, मोहब्बत करनी हो तो किसी दुनियादार से मोहब्बत मत करना, मदीने के अहमदे मुख्तार से मोहब्बत करना, और मदीने के ताजदार से जब मोहब्बत करोगे तो अल्लाह ताला सारी दुनिया की मोहब्बत तेरे लिए पैदा करेगा। क्या कहना है? सही है गलत? सही है गलत? इसलिए अगर मोहब्बत करनी है, प्यार करना है तो किसी ऐरे गहरे नत्थु खेरे से मोहब्बत मत करो, मदीने वाले मुस्तफा से मोहब्बत करो। दुनिया भी सवर जाएगी और मरने के बाद आखिरत भी बन जाएगी। लेकिन अल्लाह ताला ने इसी आसमान और इसी जमीन के ऊपर बहुत सारी चीजों को पैदा फरमाया। पैदा फरमाया कि नहीं फरमाया? अरे जितनी चीजें देख रहे हो किसने पैदा किया? अल्लाह ने किया। लेकिन उसी पैदाइश में, उसी तखलीक में कुछ चंद चीजें ऐसी हैं जो इंसानों को चैलेंज करती है। ए इंसान तू ज्यादा काबिल मत बन,
ज्यादा होशियार मत बन, ज्यादा कुंदन और ताकतवर मत बन, हम भी हैं, हम भी, हमसे देखो, हमसे मुकाबला करो। इंसान ने कहा तू क्या है, तो हवा ने कहा मैं पावरफुल हूँ, आग ने कहा मैं पावरफुल हूँ, पानी ने कहा मैं पावरफुल हूँ, मिट्टी ने कहा मैं पावरफुल हूँ, लेकिन इंसान जवाब देता है ऐ दुनिया की सारी मखलूक, माना कि अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया है, माना कि अल्लाह ने हमें पैदा किया है, मगर तेरे और मेरे पैदाइश में बड़ा फर्क है। अल्लाह ने सिर्फ तेरे अंदर ताकत रखी है और इंसानों के अंदर ताकत के साथ साथ अक्ल सलीम रखी है। इंसान के पास अक्ल है, इंसान खाता है तो उसे पहले जांच करता है, इंसान पीता है तो उसे पहले देखता है पानी पीने के लायक है या नहीं है, खाना खाने के लायक है या नहीं है। इंसान ऐसे ही इस्तेमाल नहीं करता, मगर हवा ने कहा इंसान ज्यादा काबिल मत बनो, हम हवा है, हवा पवन की सूरत में और सबा की सूरत में धीरे धीरे हौले हौले जब चलेंगे ना बड़ा अच्छा लगेगा, मगर अपना रूप बदल कर आ जाएंगे और हवा से तूफान बनेंगे तो मिनटों में बंगाल की खाड़ी से बांग्लादेश पहुंचा देंगे। बोलो सही या गलत, अगर तूफान आ जाए तो हम लोग यहाँ नजर आइएगा, पंडाल, लाइट, माइक, नजीबुल इस्लाम साहब और नकीबे हिंदुस्तान साहब, बहुत अच्छी नकाबत होती है। बोलिए इनकी नकाबत अच्छी लगी कि नहीं लगी, जबकि इनका भी मिजाज गर्म नहीं हुआ है, यही हम देखे हैं ना, गरम होने के बाद ये महफिल को गरम कर देते हैं, मगर हम आज दुआ करेंगे आज गरम मत होइए, आज जलसा बहुत ठीक ठाक चल रहा है। हवा ने, इंसान ने कहा है हवा इंसान से मत टकरा, माना के तू पावरफुल है, हे हवा अगर इंसान से टकरा गई ना और कहीं देहातियों के चक्कर में फंस गई तो हर देहाती आदमी अपनी अपनी साइकिलों के चक्कों के अंदर भर देगा और साइकिल लेके पूरा कांटा कांटा बनी लेके घूमेगा और तुम्हें कहेगा हवा उड़ा देगी, हम इंसान है, इंसान जब तक चाहेंगे तुम्हें अंदर रखेंगे, जब चाहेंगे बाहर करेंगे। बोलो सही या गलत, एक एक लफ्ज को दिल में उतरने दो, सही या गलत। अरे हवा मालदारों के चक्कर में भी मत फंसना, वरना ये मालदार कभी टू व्हीलर के अंदर रख देगा, कभी फोर व्हीलर के अंदर रख देगा। और पढ़े लिखे से हरगिज मत टकराना, पढ़े लिखे से टकराएगी हवा तो हिकमत अमली का इस्तेमाल करेगा, अपने माइंड को यूज करेगा और तुझे सिलेंडर के अंदर भर देगा, गैस जला देगा, बना देगा। हवा इंसान से मत टकरा, आगने का हम जला देंगे, हम वो पावर रखते हैं कि जब चूल्हे के अंदर धीरे धीरे हम जलते हैं तो कच्चे कच्चे अनाजों को पक्का पक्का बना देते हैं। है इंसान जिसे तू खाता है और जीता है, जिंदगी की औकात बसर करता है, मगर है इंसान सन, आग है आग, अगर धीरे धीरे जलते हैं तो लोग आग कहते हैं और अपना रूप बदल देते हैं तो हमें लोग शोला कहते हैं, और जब हम शोला बनेंगे ना तो जलाकर राख कर देंगे, खाकिस्तर कर देंगे। इंसान ने कहा माना कि तू जलाकर राख कर देगी, खाकिस्तर कर देगी, मगर हिकमत अमली का इस्तेमाल जब इंसान करेगा तो छोटी छोटी लकड़ियों में तुम्हें जमा करेगा और छोटी छोटी लकड़ियों में जमा करके माचिस की डिबिया बना के माचिस के अंदर रख देगा और माचिस की डिबिया जेब में रखेगा और पूरा पांच कूड़ा घूमेगा। यार तेरा काम जलाना है मगर जला नहीं सकती, हम तेरा आका है तू गुलाम है, हम इंसान है, तेरा काम जलाना है और हम चाहेंगे तब जलाएगी, जहां चाहेंगे वहां जलाएगी। बोलो सही या गलत। तो हमने पानी को भी देखा, हवा को भी देखा और आग को भी देखा। पानी ने कहा हम धीरे धीरे बरसेंगे तो तेरे अनाजों को पैदा करेंगे, मगर अपना रूप बदल कर आएंगे और पानी से सैलाब बनेंगे तो मिनटों में हम तुम्हें बहा देंगे। बोलो सही है गलत। बंगाल में अक्सर आप बाढ़ आती ना, देखते हो कि नहीं देखते हो, लेकिन इंसान ने कहा है पानी इंसान से मत टकरा वरना इंसान तुम्हें पानी पानी कर देगा। तुम इंसान को नहीं जानता ठीक से, इसका मिजाज खराब होगा ना गर्मी महीने में तो तुमको बोतल में भर देगा और फ्रिज के अंदर रख देगा और फौरन ठंडा कर देगा। तुम कहाँ टकरा रहा,
और अगर डॉक्टर मशवरा दे दिया कि गर्म पानी से दवा खाना, तो घर जाएगा मैडम से कहेगा चूल्हा जलाओ, पतीली चढ़ाओ, पानी डालो और कह दो इंसान पीने वाला है वो गर्म हो जाए। ये पानी इंसान जब से आएगा तुमको ठंडा कर देगा, जब से आएगा तुमको गर्म कर देगा। बोलो सही या गलत? तो इंसान इतना पावरफुल है कि पानी को जब चाहे ठंडा कर दे और जब चाहे गर्म कर दे। बोलिए आप लोगों को शेर से डर लगता है कि नहीं लगता है? हाँ वो बोलो ना यार, डर लगता है नहीं लगता है? लेकिन शेर को जंगलों से पकड़कर और पिंजरे के अंदर कौन रखता है? इंसान रखता है कि नहीं रखता है? हाँ, हाथी कितना ताकतवर है लेकिन हाथी को कौन चलाता है? फट से बोलो ना भाई, हाथी कितना ताकतवर है मगर हाथी को कौन चलाता है? जहाज कौन उड़ाता है? ट्रेन कौन चलाता है? अरे इंसान इतना दिमाग रखता है कि चाहा तो गाड़ियों को सड़कों पे दौड़ा दिया और चाहा तो जहाजों को हवा में उड़ा दिया। इंसान से बढ़ के दुनिया में, अरे बोलो ना यार। और ये मिट्टी, मिट्टी ने कहा हमको क्या कह रहे हो? अब मिट्टी है मिट्टी, हम सब कुछ पैदा करके देते हैं। धान हम पैदा करें, गेहूं हम पैदा करें, सारी सब्जी हम पैदा करें, फल फ्रूट मेवे हम पैदा करें। पैदा करना बंद कर देंगे तो सारे इंसानों को भूखे मार देंगे। बोलो सही या गलत? अगर अनाज पैदा नहीं होगा तो हम लोग क्या खाइएगा? अरे हवा पीजिएगा, तब भूखे मरेगा इंसान की नहीं मरेगा? तो कीमती है कि नहीं है इंसान? अब सुनो, मैं इसलिए इन बातों को अर्ज कर देता हूं ताकि मेरी तकरीर लोग समझ सके। अब मैं आग से भी आंखें मिलाने को तैयार हूँ, हवा से भी आंखें मिलाने को तैयार हूँ, पानी से भी आंखें मिलाने को तैयार हूँ, और ऐ मिट्टी तुझसे भी आंखें मिलाने को तैयार हूँ। ऐ मिट्टी माना कि तू अनाज पैदा करती है जिससे हम इंसान खाकर अपनी जिंदगी के औकात बसर करते हैं, मगर ऐ मिट्टी दुनिया की अलग जगह की तू रहती है। दुनिया में हर जगह अलग अलग रह करके अलग अलग खूबियां तेरे अंदर है। ऐ मिट्टी अगर तू अफगान की है तो अखरोटों बादाम पैदा करती है। ए मिट्टी अगर तू कश्मीर की है तो सेब पैदा करती है। ए मिट्टी अगर तू नासिक की है तो अंगूर पैदा करती है। ए मिट्टी अगर तू भुसावल की है तो केला पैदा करती है। ए मिट्टी अगर तू नागपुर की है तो संतरा पैदा करती है। ए मिट्टी अगर तू बंगाल की है तो धान पैदा करती है। ए मिट्टी अगर तू पंजाब की है तो गेहूं पैदा करती है। ए मिट्टी अगर तू बिहार और झारखंड की है तो सब्जियां पैदा करती है, मगर बंगाल में जीने वालों सुननी थी मेरे हौसले को सलाम करके जवाब दो। मगर मैं इस दुनिया की मिट्टी की बात नहीं करने जा रहा हूँ। नकीबे आजम हिंदुस्तान अदीबे शहीर हजरत मौलाना गुलाम रसूल रहबर साहब किबला झारखंडी मौजूद है। शायर इस्लाम नजीबुल इस्लाम साहब बरसरे स्टेज है। दीगर उलमाए किराम शोरा इस्लाम है। आप पढ़े लिखे लोगों के साथ मैं जुमला अर्ज करने जा रहा हूँ कि एक मिट्टी है दुनिया की जिसके अंदर इतने पावर अनाज पैदा करे इंसान खाए, मगर जिससे अनासिर अरबा कहा जाते हैं। अरबी जबान में कवाइद में अनासिर अरबा के मतलब होता है आग, पानी, हवा, मिट्टी। ये चारों चीजें अलग अलग इतनी ताकतवर है, मगर आग भी, पानी भी, हवा भी, मिट्टी भी जब एक इंसान के अंदर आके जमा हो जाए, मुंजमिद हो जाए, तो बताओ वो इंसान कितना पावरफुल होगा, वो इंसान कितना ताकतवर होगा, वो इंसान कितना कुंदन वाला होगा। ऐ मिट्टी दुनिया की है, सारी चीजें तू पैदा करती है, मगर दुनिया की मिट्टी की बात अलाउद्दीन अहमद कादरी करने नहीं जा रहा है। मैं उस मिट्टी की बात करने जा रहा हूँ जिस मिट्टी ने जब पिया है तो अखरोट बादाम नहीं दिया, सेव और मेवा नहीं दिया, अनाज नहीं दिया, संतरा और सेव नहीं दिया, बल्कि मेरी मिट्टी की खेतियों के नेकियों ने जब दिया तो इसी उड़ीसा में वक्त का मुजाहिदे मिल्लत दिया। और मेरी मिट्टी ने जब दिया तो मुबारकपुर में इल्म का हाफिज़े मिल्लत दिया। मेरी मिट्टी ने जब दिया है वक्त का बुरहान मिल्लत दिया। मेरी मिट्टी ने जब दिया तो कचोचा में मुहद्दिस आजम दिया। मेरी मिट्टी ने जब दिया तो बरेली में मुफ्ती आजम दिया। मेरी मिट्टी ने जब दिया तो इमामों में इमाम आजम दिया, मुजद्दिद में मुजद्दिद आजम दिया। अरे मेरी मिट्टी ने दिया तो शहीदों में करबला का शहीद आजम दिया। और मेरी मिट्टी ने जब दिया है तो हजरतों का अंबार दिया, मगर नसीबे पे नाच करो बंगाल वालो। मेरी मिट्टी ने जब दिया तो सिर्फ हजरत नहीं दिया, अरे हम सबको बरेली का आला हजरत दिया। नारे तकबीर, नारे रिसाला, मसलक आला हम।
الدین احمد قادری سنی جیا لو مقدر پہ ناز کرو تم لاوارث بھی نہیں ہو تمہیں وارث پاک دیا تم غریب بھی نہیں ہو تمہیں غریب نواز دیا ہر ساری دنیا کے غوثوں کا پنجہ توڑنے کے لیے سنیوں کو بغداد کا غوث پاک دیا بے شک بے شک مدینے کا رسول رسول پاک دیا کتابوں میں کلام پاک دیا سنیوں کے پاس سب پاک ہی پاک دیا کوئی ناپاک کا قائل ہم نہیں ہے ناپاک کے قائل ہم نہیں ہیں مگر آپ دو تین طریقے سے مجھے دیکھ رہے ہیں دیکھیے بنیادی باتیں میں بولوں گا نہیں تو تقریر سمجھ میں آئے گی نہیں اور میری اپنی عادت ہے کہ میں گفتگو کروں تو سننے والا اس کو سمجھے